अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू मॉन्टेसरी फोनिक्स लेसन नंबर 62। अच्छा जी, आज हम आपको पता है हम एडवांस फोनिक्स कर रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे कि ये जिसके बीच में ये सिंगल अल्फ़ाबेट, इसका आपको पता है ना अल्फ़ाबेट नेम क्या है, ए, ठीक है। तो ये वर्ड्स हम इस तरह के वर्ड्स कैसे पढ़ते हैं जिसमें सिंगल अल्फ़ाबेट ए आता है, और ऐसे हमने काफ़ी सारे वर्ड पहले भी पढ़े हैं, पीछे वाली को भी रिवाइज करते हैं और इनको भी सीखते हैं। तो चलते हैं, शुरू करते हैं जी। अच्छा जी स्टूडेंट्स, आपको पता है ये क्या डायग्राफ है, क्या साउंड है ये है आ। वेरी गुड, हमने इससे सीखा था। इसकी वीडियो हमने बनाई हुई है। वर्ड्स जैसे ज आ, क्या बना जा। वेरी गुड। अच्छा ये देखें, ये स्टैंड अलोन अल्फाबेट ए है इंग्लिश का, ठीक है। अल्फाबेट ए है, ठीक है। ये मुख्तलिफ साउंड बनाता है, लेकिन आज ये जो साउंड बनाएगा ये इस डायग्राफ की भी साउंड निकालता है। जब ये स्टैंड अलोन होता है तो ये इस डायग्राफ की भी साउंड बनाता है। क्या साउंड है इसकी? आ। तो ये भी स्टैंड अलोन क्या साउंड बनाता है? आ, ठीक है। तो जैसे ये हम आज इसके साथ ब्लेंड्स करना सीखेंगे। ब आ ल, बॉल, ठीक है जनाब। तो स्टैंड अलोन जो अल्फाबेट ए है वो आ की भी साउंड बनाता है। अच्छा, जब हम अब चलते हैं, इसको रिवाइज करते हैं कि पीछे ये स्टैंड अलोन कितनी साउंड हम इसके साथ सीख चुके हैं, ठीक है जी। अच्छा ये देखें, इसकी एक शॉर्ट साउंड है, जैसे क्या कहते हैं हम ए, ठीक है। ए जैसे फॉर एग्जांपल ख ए ठ, कैट, इसे हम क्या कहते हैं? शॉर्ट साउंड, ठीक है। इसकी एक लॉन्ग साउंड भी होती है, ये भी हम पढ़ चुके हैं और ये भी हम पढ़ चुके हैं। लॉन्ग साउंड क्या है? ए। इसमें भी हमने एक सेपरेट वीडियो बनाई है, लेकिन हम इसको रिवाइज कर रहे हैं। ए जैसे ब ए ब ई, बेबी, ठीक है। तो इससे पहले हमने पढ़ा स्टैंड अलोन ए जो है वो ए शॉर्ट साउंड में जैसे कैट में है, और जैसे बेबी में ए लॉन्ग साउंड बनाता है, ठीक है। आज हम पढ़ेंगे ये एक डायग्राफ आ की। ये देखिए, ये डायग्राफ आ है। ये कौन सा साउंड है? आ, ठीक है। ये साउंड है आ। ये स्टैंड अलोन आ की भी साउंड निकालना है, ए और आ। आज हम आ के साथ, जैसे बॉल बॉल, आज हम आ के साथ इसकी ब्लेंड्स करना सीखेंगे, ठीक है। ए शॉर्ट साउंड है, ए लॉन्ग साउंड है, और आ साउंड है इसकी तीसरी साउंड है, ठीक है। तो ये जब भी स्टैंड अलोन आता है तो ये तीन साउंड्स बनाता है। चलते हैं, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, गाइस मॉन्टेसरी स्कूल। अच्छा जी, पहला वर्ड हमारे पास आ गया है ब्लेंड करने के लिए, हमने आपको बताया है। आज हम ये साउंड क्या है इसकी? आ, ठीक है। बाकी हमने आपको साउंड बता दी, शॉर्ट साउंड भी बता दी, लॉन्ग भी। तो इसको कैसे पढ़े? आ ल, ऑल, जी जनाब, बिल्कुल ऑल। ये देखें, ये है इसका साउंड कोड है, ठीक है। इसी साउंड कोड से आपको ये पता चलता है यार ये यहाँ पे कौन सी आवाज निकाल रहा है, ठीक है। तो ये साउंड क्या निकाल रहा है? आ ल, ऑल, ठीक है जनाब। ऑल क्या होता है? ऑल होता है सभी के सभी, जैसे सब के सब बच्चे, ऑल होता है, ठीक है जनाब। ये क्या है? हा। यहां क्या साउंड बना रहा है? आ ल, हॉल। वेरी गुड, गुड जॉब, वेल डन, क्लैप। ये इसका है रीडिंग कोड। आपको पता चलेगा यहाँ पे ये क्या साउंड बना है? आ की साउंड है। बाकी हमारी साउंड वैसे ह, ऑल, हॉल। हॉल क्या होता है जनाब? हॉल होता है बहुत बड़ा थिएटर, जहां पे बच्चे, आपके स्कूल में भी होगा हॉल। आगे चलते हैं जनाब। ख आ ल, कॉल। यस, गुड जॉब, वेल डन, ठीक है जनाब। ये इसका है साउंड कोड। यहां पे आपको पता चलेगा यार ये कौन सी साउंड है? आ, ठीक है जनाब। आगे चलते हैं। कॉल। कॉल क्या होता है? किसी को आवाज देना, जैसे यहां पे लॉइन कर रहे हैं, कॉल। आगे चलते हैं जनाब। जी ब आ ल, बॉल। गुड जॉब, वेल डन, ठीक है जनाब। ये इसका साउंड कोड है आ, ठीक है। बॉल। बॉल क्या होता है जनाब? बॉल होता है जिससे हम सब बच्चे खेलते हैं, आप भी खेलते हैं जी। आगे आ ल, मॉल। यस, गुड जॉब, वेल डन, ठीक है। ये इसका साउंड कोड है आ, ठीक है। आपको पता चलेगा यहाँ पे आ की आवाज निकाल रहा है, ठीक है। मॉल क्या होता है जनाब? मॉल होता है जहां हम सब जाते हैं, शॉपिंग करते हैं। आप भी जाते हैं बड़े बड़े मॉल्स के ऊपर। आगे चलते हैं। फ आ ल, फॉल। यस, गुड जॉब, वेल डन।
साथ साथ मैं आपको रीडिंग कोड भी बता जा रहा हूँ, ठीक है। फॉल होता है गिरना, जैसे ये गिर रहे हैं जहाज से नीचे जनाब गिर रहे हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। सट स्टॉल, यस गुड जॉब, वेल डन। ये देखिए ये साउंड है अ, यहाँ पे ये स्टैंड नोट जो ए है अल्फाबेट ए, ये कौन सी आवाज निकाले, अ की, ठीक है जनाब। स्टॉल होता है जनाब, आप मार्केट में जब जाते हैं तो गुड्डो गई अपनी मम्मा के साथ स्टॉल के ऊपर कुछ ना कुछ खरीदारी करने। जी ठ आ ल, क्या बना, टॉल, यस गुड जॉब, वेल डन। जी टॉल क्या होता है, लंबा होना, ठीक है, टॉल जनाब। आगे चलते हैं। जी हा आ ल, हॉल्ट, यस गुड जॉब, वेल डन। हा हॉल्ट, हॉल्ट, हॉल्ट होता है रुक जाना, ठीक है जनाब। ये देखें हॉल्ट, इन्होंने ट्रक को कर दिया है हॉल्ट। आपको पता है हमारे पहलवान चाचू हैं। आगे चलते हैं जनाब। सॉल्ट, यस गुड जॉब, वेल डन, ठीक है। ये मैं आपको साथ साथ इसका साउंड कोड दिखा रहा हूं ताकि आपको प्रैक्टिस हो जाए कि ये ओ की आवाज निकाल रहा है, ठीक है। आगे चलते हैं जनाब। सॉल्ट होता है नमक, आप सबको पता है, हम सब बड़े मजे से नमक खाते हैं। जी वो, ये साउंड क्या है, आज हमने जो सीखी अ, ये डायग्राफ साउंड क्या है, वो आ वॉश, यस गुड जॉब, वेल डन, ठीक है जनाब। ये हो गया इसका साउंड कोड, और ये आपको पता है ये डायग्राफ साउंड है, हमने पहले भी सीखी हुई है सारी साउंड। जी वॉश होता है साफ करना, धोना जनाब, कपड़े धोना। जी ख, अच्छा ये देखो यहाँ पे ये साउंड है लॉन्ग, ठीक है। ओ, अब मैं आपको बताता हूं, थोड़ा सा मैं आपको रिवाइज कराता हूं, ठीक है। अच्छा देखो ये साउंड है हॉट, हॉट, इसको हम कहते हैं शॉर्ट साउंड, ठीक है। ये होती ख, ओल्ड, कोल्ड, इसको हम कहते हैं लॉन्ग साउंड, ठीक है। इसी तरह ये है ख, एट, कैट, इसको बोलते हैं हम शॉर्ट साउंड, ठीक है। ब ए, ब ई, बेबी, इसे हम कहते हैं लॉन्ग साउंड, और इसे हम कहते हैं ब ऑल, बॉल, ये जिसमें अ साउंड बनाता है, ठीक है। तो स्टैंड अलोन एक ही मैंने आपको बताया 3 साउंड, इसी तरह ये शॉर्ट साउंड है और लॉन्ग साउंड है, ठीक है जनाब। अब इसको हम पढ़ते हैं ख, ये साउंड है लॉन्ग, ख ओ ल आ, खोला, यस गुड जॉब, वेल डन। जी कोला क्या होता है, कोला होता है जूस, शरबत जो आप पीते हैं। जी सम आ ल, स्मॉल, यस गुड जॉब, वेल डन, ठीक है जी। स्मॉल होता है ये इसका साउंड कोड है, और स्मॉल होता है छोटा, और टॉल होता है लंबा जनाब। जी आ ल, ओ, यहां पे ये लॉन्ग साउंड है, ये कौन सी है, ओ, ऑल, सो, ऑल्सो, यस गुड जॉब, वेल डन। जी ये साउंड है लॉन्ग साउंड है ओ, ठीक है। ये है अ, ये देखें इसका ये साउंड कोड है, ये साउंड है लॉन्ग, ठीक है। ओ, ऑल्सो वो कहता है दिस गर्ल इज ऑल्सो वेरी नॉइजी, तो लड़की कहती है दिस बॉय इज ऑल्सो बहुत वेरी नॉइजी, यानी ऑल्सो होता है भी होना, ये लड़का भी बहुत शोर करता है। जी आगे चलते हैं। वो आ to want, yes good job, well done। जी ये इसका साउंड कोड है और, ठीक है जनाब। want, want होता है चाहना, I want to eat बनाना, मंकी कहते हैं, ठीक है, मैं चाहता हूं मुझे भी आम खिलाएं। जी अच्छा जी यार, ये आपको पता है ये कौन सी साउंड है, द, और ये साउंड क्या है, डायग्राफ अर, फ आ द, अर फादर, यस गुड जॉब, वेल डन। ये देखिए ये इसका कोड है, ये इसका साउंड कोड है, और ये द और अर हैं जो साउंड हमने पहले सुने। फादर जनाब, बिल्कुल फादर, अब्बा जान को हम कहते हैं, अब्बा जान के कंधे पे बैठे हुए हैं आली। आगे चलते हैं जनाब। अच्छा जी ये हमारी साउंड है लॉन्ग, लॉन्ग साउंड क्या है इसकी, ओ, हमने पहले भी आपको बताया, और ये है हमारी डायग्राफ आ की साउंड, आ, ख, ओब, खोब, र, आ, रा, कोबरा, यस गुड जॉब, वेल डन। ठीक है जी, ये यहाँ पे ओ लॉन्ग है और ये है आ, हमारा ये डायग्राफ जी जो आ की साउंड निकाला है, ठीक है जनाब। कोबरा,
जनाब कोबरा सांप होता है, आपको पता है, एक सांप का नाम है, बड़ा डेंजरस सांप होता है, ठीक है जी। जी जनाब, ये है एक्स थर एक्स्ट्रा, यस गॉड जॉब वेल डन, ठीक है जी। ये इसका साउंड कोड है एक्स्ट्रा होता है इजाफी होना, ठीक है। हमारे पास देखो कितने एक्स्ट्रा सालन हैं, तो सब कह रहे हैं यार किसी ना किसी गरीब को देते हैं एक्स्ट्रा जनाब। जी ये देखो यहाँ पे ये है लॉन्ग साउंड। शॉर्ट साउंड क्या है इसकी, दोबारा एक दफा फिर हम रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है, इसको करते हैं रिवाइज। जी शॉर्ट साउंड है हॉट, लॉन्ग साउंड है लॉन्ग क्या ख ओल्ड कोल्ड, ये देखिए आपने लॉन्ग साउंड ओ, ठीक है। इसी तरह इसकी शॉर्ट साउंड ख एट कैट, ये साउंड है लॉन्ग क्या है ब ई बेबी, ए लॉन्ग साउंड। आज हम क्या कर रहे हैं बॉल, तो ये आ साउंड के साथ है, ठीक है जनाब। तो इसको ये लॉन्ग साउंड है ओ स ओफ आ सोफा, यस गॉड जॉब वेल डन। जी ये इसका साउंड कोड है सोफा क्या होता है, ये सोफा है और अली साहब सोफे पे सोए हुए हैं, ठीक है जनाब। अली साहब सोए हुए हैं सोफे के ऊपर। जी जनाब वो विला, यस गॉड जॉब वेल डन, ठीक है जी। विला क्या होता है जनाब, विला होता है ऐसा छोटा सा आपका घर जो गांव वगैरह में होता है, उसको हम कहते हैं विला। जी अच्छा ये देखो, ये साउंड है आ, ये साउंड है शॉर्ट डेट, और ये साउंड क्या आ डेटा, यस गॉड जॉब वेल डन, ठीक है। ये देखो यही सिंगल ए है, यहां पे भी सिंगल ए, ये ए शॉर्ट साउंड बना रहे, यहां पे आ की साउंड बना रहा है जनाब। डेटा ओए होए, डेटा पंचिंग कर रहे हैं, टकलिंग हमारे क्वैक, ठीक है जनाब डेटा। जी अच्छा जी, यहां पे भी ये आ की साउंड बना रहे, यहां पे भी आ की साउंड, ठीक है जनाब। पांडा, यस गॉड जॉब वेल डन। अच्छा ये देखें ये आ साउंड है, ये वाले ये देखें आ, ये इसका कोड है, और ये भी आ साउंड है, ये इसका कोड है, ताकि आपको पता हो यार यहाँ पे ये कौन सी आवाज निकाल रहा है, आपको प्रैक्टिस करनी पड़े। पांडा जनाब आप सबको पता है पांडा कौन होता है जनाब, बड़ा ये आपको पता है ये एंडेंजर्ड स्पीशीज है, बहुत कम लोग रह गए पांडा, तो हमें इनका ख्याल रखना। आगे चलते हैं। अच्छा जी यहाँ पे ये देखो ये साउंड है लॉन्ग, और ये भी ये आ की साउंड है। अच्छा यार इसकी हम जरा प्रैक्टिस कर लेते हैं। देखो इसकी शॉर्ट साउंड ही बैड, ऐसे ही है ना, और लॉन्ग काउंट ई शी, तो ये ए शॉर्ट साउंड है, ई लॉन्ग है, ठीक है जनाब। तो इसे ज़ीब्रा, यस गॉड जॉब वेल डन। ये देखो ये इसका साउंड कोड है आ, और ये इसका साउंड कोड है ई, ज़ीब्रा जनाब आप सब जानते हैं ज़ीब्रा, आपको पता है ये ज़ीब्रा होता है और जंगलों में रहता है। जी अच्छा जी ये भी लॉन्ग है, ये भी लॉन्ग है, ये भी लॉन्ग है। बनाना, यस गॉड जॉब वेल डन। अच्छा जी बनाना आपको पता है केला होता है, ठीक है। और इस तरह हमारे सबके आज के खत्म हो गए जनाब। आपने करनी है ढेर सारी प्रैक्टिस और बन जाना है ब्लेंड्स में मास्टर, ताकि आपकी रीडिंग को जबरदस्त। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज।